हाय बच्चों, रफ़ी वंडर किड्स में आप सबका स्वागत है। आज हम खेलेंगे लियो का से। चैनल वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। चलो खेलें। ट्रेक्टर आ गई गाड़ी। अरे वाह, आज हम बनाने वाले हैं जेसीबी क्रेन को। ये क्या बात है, बताओ बच्चों, क्या आप इसको बना सकते हैं? चलो, मुझे कौन बना सकता है, बताओ बताओ बच्चों। चलो हम इसको बना के दिखाते हैं। चलो बच्चों, आप सब मेरे साथ मिलके बनाएंगे इसको। यस, ये चलो बनाते हैं। ये अरे, इसके तो इतने सारे पार्ट्स हैं। क्या बताओ बच्चों, क्या हम इसको बना पाएंगे? क्या हम लोग जीत पाएंगे इसको बनाकर? आप बताओ बताओ बच्चों, कौन इसको बना सकता है? बताओ बताओ। चलो हम बनाते हैं इसको। देखो, ये लगा है इसमें पहला टायर। अब बताओ बच्चों क्या लगेगा। चलो इसमें लगाएंगे अब इसका दूसरा टायर। ये लगा दिया हमने। अब बताओ बच्चों क्या लगाएंगे इसमें, सोचो सोचो। हाँ, ये तीसरा टायर लगाएंगे। अब इसका क्या लगाएंगे? ये चौथा टायर लगाएंगे। देखो कहाँ लगेगा, यहाँ लगेगा। हाँ, मजा आओ बच्चों, बहुत अच्छा खेले हो आप। चलो और खेलें। ये केबिन कहाँ लगाएंगे? यहाँ लगाएंगे, यहाँ लगाएंगे, नहीं यहाँ लगेगा। चलो बच्चों ये बताओ आप क्या लगाएंगे? ये पार्ट्स लगाएंगे। बताओ बच्चों ये कहाँ लगेगा? अरे ये तो लग ही नहीं रहा, ये तो हम हार जाएंगे, हम जीतेंगे कैसे, फिर हम खेलेंगे कैसे? क्या ये पार्ट लगेगा? अरे ये पार्ट भी नहीं लग रहा। ओए, हम ऐसे तो हार जाएंगे, कैसे जीतेंगे हम? चलो ये पार्ट लगा के देखते हैं। ये कहाँ लगेगा, कहाँ लगेगा? ये लगा दी हमने लाइट। अब क्या लगाएंगे? चलो ये वाला पार्ट लगा के देखते हैं, कहाँ लगेगा ये पार्ट? ये हमने लगा दिया। ये अब क्या लगाएंगे? देखो, अरे वाह, हमने देखो ये वाला पार्ट लगाएंगे। ये क्या लग जाएगा? अरे लग गया ये। अब क्या लगाएंगे? ये पार्ट भी लग गया। वाह, हम जीत गए। अरे वाह, चलो अब गेम खेलेंगे। ये चलो हमारी गाड़ी। कहाँ घूमने जाएंगे आज हम लंबे सफ़र पे जाएंगे। टाटा चलो। अरे इतनी सारी गाड़ियाँ, बिल्डिंग हमने छोड़ दी। अरे यहाँ तो बहुत सारे पेड़ हैं। चलो छोटा सा घर भी आ गया। चलो बच्चों देख, अरे ये तो बहुत गंदगी पड़ी है। चलो इसकी सफाई करते हैं। ट्रक बाबू आ जाओ। चलो हम इसकी सफाई करेंगे मिलके। ये हमने डाल दिया। अभी तो थोड़ी सी और सफाई रह गई है, ये भी उठाओ, डाल दो। अब क्या और डालेंगे? अरे हाँ, हम थोड़ा सा और डालेंगे, रुक जाना नहीं। ये अब तुम जा सकते हो, टाटा। चलो अब हम आगे सफ़र पे चलते हैं घूमने। चलो बाबू, हमारी क्रेन बाबू जल्दी चलो। बताओ बच्चों, मज़ा आ रहा है ना? देखो यहाँ कितने सारे पेड़ हैं, फूल भी हैं छोटे छोटे। अरे यहाँ एक और गड्ढा आ गया। चलो इसकी भी सफाई करते हैं। यहाँ तो सेब भी है। ट्रक बाबू जल्दी आओ, इसकी भी सफाई करनी है, जाना नहीं। चलो ये डाल दिया हमने। अभी और रह गया है, एक और डाला, ये डाल दिया। चलो और डालेंगे। हाँ बताओ बच्चों, डालेंगे कैसे डालेंगे? ये टाटा। अरे बच्चों, आप तो बहुत अच्छी सफाई कर रहे हैं। चलो अरे ये तो छोटे छोटे सेब भी हैं और भी। चलो यहाँ तो बहुत सारे पेड़ हैं। ओहो, यहाँ कलर भी आ गए, रेड ग्रीन ब्लू येलो पिंक। अरे बहुत सारे कलर हैं यहाँ तो। थोड़ी सी गंदगी और आ गई। ट्रक बाबू वापस आओ, अभी थोड़ा सा काम और रह गया है। चलो हाँ, ट्रक बाबू आ गए। चलो सफाई करेंगे। ये डाल दिया हमने, एक बार और। ये भी सफाई कर दी। अभी एक बार और रह गया है, ये डाल दिया। बजाओ बच्चों ताली। ये आप जीत गए, हमने सफाई कर ली। ये हमारी गाड़ी जीत गई। अरे हमें तो सर्टिफिकेट भी मिल गया। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब अवर चैनल। घंटी बजाना ना भूलें। बाय बाय।